एक बार सूखा से सारी मछलियां मर रहे होते हैं। तोता सबकी जान बचाने की सोचता है। तोता फावड़ा से गड्ढा खोदता है और एक तालाब बनाता है। देखते देखते तोता बहुत सारे तालाब बना देता है। फिर तोता बाल्टी में पानी भरकर लाता है और तालाब को पानी से भरता है। फिर तोता उसी बाल्टी में सारी मछलियों को रखता है और लाकर तालाब में छोड़ देता है। सारी मछलियों का जान बच जाता है, लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।